वेलकम बैक टू माय चैनल। तो तूफ़ान के बाद का सीन आप देख सकते हैं। तो मैं वेट कर रहा हूँ मेरे डोर पे मेरे फ्रेंड का। तिब्बत फ्रेंड है मेरा और आज उसका फेस्टिवल है। तो हम लोग का प्लान है कि हम घर पे खाना बनाएंगे और पता चला कि तूफ़ान आ गया है यहाँ पे। तो देखिए शुरू हुई है स्नो तूफ़ान अभी स्टॉर्म। और मैं चल रहा हूँ। मेरा फ्रेंड मुझे पिक करने आ रहा है। तो हम यहाँ से जाएंगे जेमिंसन। जेमिंसन मशहूर है। जेमिंसन एरिया जो है वो तिब्बत लोग ज़्यादा रहते हैं, तो हम वहीं जाने वाले हैं मेरे फ्रेंड के घर पे। तो ये मेरा फ्रेंड आ गया और हम लोग निकलेंगे अभी क्वींस वे पे होते हुए। तो देखिए अभी थोड़ी देर के लिए हमने गाड़ी रोक ली है। तो देखिए कितनी तेज़ तूफ़ान आ रहा है। ये शुरुआत है तो बहुत ही ख़तरनाक ये वार्निंग थी आज पूरे टोरंटो में तूफ़ान आएगा। तो देखिए तूफ़ान की शुरुआत, हवाएं चल रही हैं तेज़ बहुत। तो हम लोगों ने मैंने थोड़ा सा डोर खोल के देखा था, हमने डोर बंद कर लिया। हम निकल पड़े हैं जेमसन की तरफ और देखिए कितनी ये तेज़ हवाएं, बर्फ़ीली हवाएं चल रही हैं। और मैंने अपने फ्रेंड को बोला है कि भाई तू धीरे धीरे चला गाड़ी, म्यूज़िक बंद कर दिया है। तो बड़ा ध्यान से गाड़ी चलानी पड़ती है जब भी स्नो स्टॉर्म्स आते हैं यहाँ पे, तो क्योंकि स्लिपरी होता है। वैसे तो गाड़ी में सारे फीचर्स हैं इसके कार में, बट फिर भी ध्यान से गाड़ी चलानी पड़ती है, स्लिप हो सकती है। तो हम आगे बढ़ रहे हैं जेमसन के लिए। थोड़ा सा ट्रैफिक है, बाकी वार्निंग है तो लोग ज़्यादा बाहर निकलेंगे नहीं आज। जो जैसे मेरा फ्रेंड का फेस्टिवल है तो मुझे पिक करने आया है, अदरवाइज़ वो भी घर से नहीं निकलता। तो एक नया एडवेंचर है। ट्रैवल आप जब भी करते हैं तो मज़ा आता है आपको, और ये एक नया एडवेंचर है मेरे लिए कि मैं स्टॉर्म में ट्रैवल कर रहा हूँ मेरे फ्रेंड के साथ और हम एक्सप्लोर कर रहे हैं स्टॉर्म को, स्नो स्टॉर्म को। देखिए कितनी तेज़ हवा चल रही है। तो अभी रात का टाइम है, नाइट है। तो मेरे यहाँ से लगता है तकरीबन 20 to 25 मिनट। और वैसे अगर बस से जाएंगे तो यहाँ पे कंस्ट्रक्शन चल रहा है लेफ़्ट साइड में। तो ये थोड़ा सा रोड जो है वो काफ़ी पतला है, तो इसलिए टाइम लग रहा है यहाँ पे ट्रैफिक निकलने में। तो मेरे राइट साइड में देखें आप कितना स्नो है। तो वही है, एक नया एक्सपीरियंस होता है कनाडा में अपने आप में। स्नो स्टॉर्म में मज़ा आता है। बाकी आपको थोड़ा सा प्रिकॉशंस लेने होंगे, आपको हमेशा अपना ध्यान रखना पड़ेगा, क्लोथ्स हो चाहे डाइट हो यहाँ पे। तो ये देखिए स्लिपरी रोड है काफ़ी और पूरा स्नो। अब मैं निकल रहा हूँ गाड़ी से मेरे फ्रेंड के साथ। ये जेमसन एरिया है, देखिए तूफ़ान कितना तेज़ है, पूरी स्नो तेज़ी से गिर रही है, स्नोफॉल हो रहा है। हमारा सामान रह गया गाड़ी में तो हम लोग निकाल रहे हैं अभी स्टॉर्म की दस्तक। अब चलते हैं इसके अपार्टमेंट की तरफ मेरे फ्रेंड की। ज़िंदगी तो नहीं रुकती है, स्नो स्टॉर्म आ जाए कुछ भी आ जाए, सब लोग अगर एक्सट्रीम लेवल का जैसे ये स्टॉर्म है तो लोग अपने घरों में रहते हैं। बाकी देखें कितनी तेज़ हवाएं चल रही हैं, बहुत तेज़ हवाएं हैं और हम लोग बड़ा धीरे धीरे आए हैं। तो ये मेरे फ्रेंड का अपार्टमेंट है, तो आज मैं ही स्टे करूँगा। हम लोग खाना खाएंगे साथ में, इसका एक फ्रेंड और रहता है। तो देखिए इसके अपार्टमेंट के बाहर का एरिया है, थोड़ा पेंटिंग भी ये लोगों ने की हुई है। यहाँ पे जेमसन है, ये जेमसन बोलते हैं इसको। या तिब्बत के ब्रदर्स बहुत रहते हैं। तिब्बत लोग अपने जो है वो सब बहुत यहाँ पे रहते हैं। यहाँ पे तिब्बत रेस्टोरेंट बहुत हैं, अच्छे लोग हैं तिब्बत के, काफ़ी अच्छे लोग हैं। और दिल्ली में ज़्यादातर मजनू का टीला पे आपको तिब्बत के लोग मिलेंगे। तो ये देखिए इसका अपार्टमेंट है ये, और मैं ऊपर से बालकनी से देख रहा हूँ नज़ारा स्टॉर्म का, नीचे क्या हुआ है। तो पूरी स्टॉर्म काफ़ी देर से आया है। पूरी गाड़ियों की छतें जो देखें आप पूरी बर्फ़ से ढक गई है, गलियाँ पूरी स्ट्रीट ट्री जो है वो पूरे स्नो से ढक गया है। तो मैंने सोचा कि ना मैं अपार्टमेंट की विंडो से नीचे देखूँ, अच्छा लग रहा है मुझे। तो साथ में हमें खाना भी बना रहे हैं, तो डिनर इसको इंडियन फूड अच्छा लगता है तो मैं ट्राई कर रहा हूँ। ये कढ़ाई चिकन बनाया मैंने, जिसमें हमने तिब्बत स्पाइसेस डाले हैं, इंडियन स्पाइसेस डाले हैं। तो ये कढ़ाई चिकन है। हम लोग इसका फेस्टिवल सेलिब्रेट करने वाले हैं, साथ में खाएंगे। तो ये चिकन है, कढ़ाई चिकन बनाया मैंने। तो इसको बनाने में साथ में हम लोग ने बातें की और ऊपर से हमने स्टॉर्म को देखा। तो इसको बनाने में काफ़ी टाइम लगा। हमने आराम से बनाया इसको रिलैक्स होके, ताकि इसका
टेस्ट अच्छा है। तो प्लेटिंग कर ली है हम लोगों ने। अब देखिए साथ में मेरा फ्रेंड प्लेटिंग कर रहा है। तो ये हमने प्लेटिंग की है, मेरे फ्रेंड ने राइस बनाया है। ये अच्छे राइस होते हैं। और ये सैलड थोड़ी सी बनाई है, अनियन एंड कुकुम्बर, साथ में घोस्ट पेपर्स है। और ये कढ़ाई चिकन है। और हमने बहुत ही मज़े कर रहे हैं। तो अब ये सुबह है, नेक्स्ट डे स्टॉर्म के बाद की सुबह। देखें पूरा गाड़ियों की छत ढकी हुई है बर्फ़ से। तो मैंने कहा था ज़िंदगी रुकती नहीं है, स्टॉर्म आ जाए कुछ भी आ जाए, अब लोग अपने अपने ऑफिस अपने काम से जा रहे हैं। बाकी तो जो जिनकी ऑफ़ है आज वो लोग ऑफ़ पे रहेंगे, सैटरडे है। तो ये नेक्स्ट मॉर्निंग है स्टॉर्म आने के बाद की। तो आप देख सकते हैं पूरा स्नो कैसे गिरा हुआ है, ये गाड़ियाँ पूरी ढकी हुई हैं। तो ये एक नया एक्सपीरियंस है मेरे लिए और मुझे ट्रैवल करने में बहुत मज़ा आ रहा है। मेरे फ्रेंड के साथ हम लोग ट्रैवल कर रहे हैं, जेमिसन में स्टे किया। अब हम लोग डाउनटाउन का प्लान किया है, हम लोग जा रहे हैं डाउनटाउन। तो यहाँ से क्लोज़ ही है डाउनटाउन। पहले तो हमने सोचा गाड़ी से जाएंगे, तो अभी देखते हैं गाड़ी की हालत क्या हुई है। मेरे फ्रेंड की गाड़ी अगर ज़्यादा स्नो से ढकी नहीं हुई तो हम लोग गाड़ी से जाएंगे, अदरवाइज़ स्नो हटाने में ही अगर ये 20 से 30 मिनट लग जाते हैं। ये सबसे मुश्किल पार्ट है यहाँ की लाइफ का। जब स्नो फॉल होता है उसके नेक्स्ट डे आपको कहीं जाना है तो 20-30 मिनट आप पहले निकाल के चलें गाड़ी को क्लीन करने के लिए। तो दोस्तों ये देखो आप, ये मेरे फ्रेंड की गाड़ी देखो पूरा स्नो से ढकी हुई है, देख रहा है पीछे मुड़ के। वैसे तो हमने डिसाइड किया कि हम लोग बस से जाएंगे, कार्ट से जाएंगे, कार्ट जो चलती है ट्रेन रोड पे। बट अब देखते हैं, अगर गाड़ी साफ़ जल्दी कर ली तो गाड़ी से चले जाएंगे। आई डोंट थिंक सो कि हम लोग गाड़ी इतनी जल्दी साफ़ कर पाएंगे, तो अच्छा ही रहेगा हम कार्ट से चले जाए। ये देखें क्या चिड़िया बैठी हुई है, इंडिया में भी होती है चिड़िया, ये कनाडा में भी है। ये खूबसूरत स्नोफॉल के नज़ारे आफ्टर स्टॉर्म, सामने पार्क है। तो ये गाड़ी देखें, ये एडवेंचर देखने के लिए मैं हमेशा तरसता था। आप देखें क्या ब्यूटीफुल सीन है। गाड़ी पूरी स्नो से ढकी हुई है, बेचारा जिसकी भी होगी 1 घंटा लगेगा इसको क्लीन करने में। तो अभी दिखाता हूँ आपको, वंडरलैंड की तरह लग रहा है पूरा, वाइट कलर, चादर बिछी हुई बर्फ़ की। तो अच्छा एक्सपीरियंस है अब तक कनाडा में, और आप भी आ सकते हैं। आपको अगर ट्रैवल पसंद है तो आप भी ट्रैवल करें, मज़ा आता है ट्रैवल करने में। लाइफ को एंजॉय करें, अपनी एक्सप्लोर करें, इस दुनिया, खूबसूरत दुनिया को देखें। स्कूल बस सामने खड़ी है, ये बेंच देखें आप, पूरा बेंच पे स्नो हो गया। सामने फ्लैग है कनाडा का, ये देखें ट्री का मैंने कैप्चर किया है। ये देखें इतना खूबसूरत लग रहा है ये ट्री, पूरा स्नो ढका हुआ। तो ये देखिए पूरा बेंच, जब मैं बता रहा था आपको, पूरा स्नो से ढक गया। तो खूबसूरत नज़ारा है, इस देखने में मज़ा आता है, देखें आप। पर हाँ, अगर आपके पास अच्छे कपड़े नहीं पहने हैं आपने तो आपको दिक्कत हो सकती है। तो स्नो का मज़ा लेना है तो आप सबसे पहले बेसिक आपके ग्लव्स, आपके बूट्स, स्नो बूट्स होते हैं वाटरप्रूफ, वो होने चाहिए। लेगिंग्स होना चाहिए, उसके ऊपर से एक लेगिंग और उसके ऊपर से पैंट्स, जैकेट के अंदर इनर्स, कैप, ग्लव्स, ये बहुत ही नेसेसरी है, आपको पहनने हैं यहाँ पर, अदरवाइज़ आपको कोल्ड हो गया तो दिक्कत हो जाएगी। तो ये खूबसूरत नज़ारा राइट साइड में आप देख सकते हैं, क्या खूबसूरत नज़ारा है। ये देखें क्लाउड, मैं स्काई भी दिखा देता हूँ आपको, ये देखें पूरा वंडरलैंड की तरह लग रहा है। देखें जो ट्रीज़ हैं, प्लांट्स हैं, देखें वाइट कलर के हो चुके हैं। वो पीछे बेसबॉल ग्राउंड है, वो भी पूरा वाइट हो चुका है। स्टेयर्स पूरे वाइट हो चुके हैं, बोर्ड पूरा वाइट हो चुका है, फ्लैग, ये देखें। तो हर कंट्री का अपना अलग अलग क्लाइमेट है, अलग एक्सपीरियंस है। तो ये एक्सपीरियंस भी एक ख़ास एक्सपीरियंस है मेरे लिए। देखिए बाइसिकल्स होती है, रेंट में मिलती है, इनकी क्या हालत हो रखी है। ये रेंट में मिलती है टोरंटो में, और आप ये देखिए हम आगे वापस हमने डिसाइड किया कार से ही जाएंगे। तो अब गाड़ी की सफाई करने में तो भाई लग जाएंगे कम से कम 30 मिनट्स लग जाएंगे। मेरे फ्रेंड ने बोला है, मुझे कहा कि तुम देखो सीखो कैसे गाड़ी साफ़ करते, क्योंकि इसको रहते रहते करीब
15 ईयर्स हो चुके हैं यहाँ पे, 12 to 15 ईयर्स। तो ये है, देखो अपनी गाड़ी साफ़ कर रहा है। उसने मुझे बोला तुम भी सीखो, देखो दूर से कैसे गाड़ी साफ़ करते हैं। तो अब हमें लगने वाला है 20 मिनट्स से 25 मिनट्स। मैंने आपको बोला था कहीं भी निकलना है, जाना है आपको, और आपकी गाड़ी है तो समझ लो आपको अच्छी सी एक्सरसाइज होने वाली है। 25 मिनट्स आपके कहीं नहीं गए क्लीन करने में आपकी गाड़ी को। देखो मेरा दोस्त लगा हुआ है